लघुचाप प्रभाव में सारा राज्य में लगी रही वर्षा 2 दिन हेब यह लघुण वर्षा गंजाम और गजपति जिले में सृष्टि करिछि विचित्र परिस्थिति। यह द्वारा अनेक नदी नाल में जलस्तर वृद्धि पाइबार लगी। आज वर्षार परिमाण अधिक होगा कारण 2टी अस्थायी पोल भासीजा देखा मिली। गंजाम जिला सोरडा ब्लॉक बरगढ़ ठारू ब्रह्मपुर को राज्य सड़क पथ संजोग करिछि। आज को 8 मास है बरगढ़ ठारे थिबा जरऊ नदी उपरे ब्रिज निर्माण काम अधा पंतरिया भाव रही। बरगढ़ ठारू ब्रह्मपुर मुख्य रास्ता लोके यातायात करने अस्थायी माटी पोल निर्माण करा जायतिला। आज सकाळु माटी पोलटी धोई होइजिबा द्वारा बरगढ़ शेरगढ़ धरकोट दिगपहंटी ब्रह्मपुर को जोगाजोग विच्छिन्न होइछि। सेहिपरि धरकोट ब्लॉक जली निकट में ब्रिज निर्माण काम चालुथिबारु अस्थायी पोलरे लोकमाने यातायात करुथिले ताहा मध्य आज भासी पळाइछि। पाखापाखि 50 रु अधिक गाँ लोक वर्तमान प्रभावित हेउछन्ति। ब्यूरो रिपोर्ट डुमानी टीवी।